अस्सलाम वालेकुम। अली खान हाज़िर पिजन जोन चैनल की तरफ से। इससे पहले इसी चीज़ का वीडियो हमने आपके साथ शेयर किया था, उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो ये जोड़े अभी आपको हम दिखा रहे हैं, मज़ीद इसका बकाया जो वीडियो वो आपके साथ शेयर कर दें। एक मिनट इसकी आँख दिखानी, ये देखिए जनाब, आँख चेक करो। ये मुबीन भाई, तो इसको कितना अर्सा हो गया आपके पास? इसको तकरीबन मेरे ख्याल में 6-7 साल हो गए मेरे पास। अच्छा, माशाल्लाह, बहुत प्यारा कबूतर है। छोड़ दें, ये देखें, इसकी मादी भी दिखाएं। अच्छा, ये देखो, इसके साथ जोड़, ये देखो, माशा। अच्छा, ये देखें, इससे पहले जो आपको जोड़ा चेक करा है उसका, उसमें से एक पट्टा है, वो दिखाएं। इसकी आँख ज़रा देख लें, आपको दिखा रहे हैं। ये देखें, ये जोड़े का पट्टा है। छोड़ दो, ये देखिए, इसका समझ, इस जोड़े का ये पट्टा, ये देखिए, ये भी जोड़ा आपके साथ शेयर करने दिखा रहे हैं हम। सामने से दिखाएं, ये देखिए, बहुत बड़े वजूद का मालिक है, गोल्डन। छोड़ दे, ये देखिए, माशाल्लाह। ये जनाब, इससे पहले जो आपको नर दिखाया है उसकी मादी है, फिर बेटी है उसकी, बल्कि सॉरी, इसकी पट्टी है, उसमें से आपको अभी जोड़े में यही लगाई है कि दूसरी के साथ? जोड़ों में ये 3-4 बहन भाई हैं इसके। नहीं, अभी स्नर के साथ कौन सी जो अभी दिखा? ये मादी है इसके साथ। बिल्कुल, ये इसकी इसी में से, बल्कि इसके साथ इसका जोड़ा लगा है, इसकी पट्टी है, ये देखिए। छोड़ दें, इससे पहले जो नर दिखाई उसके साथ इस तरह मादी, और उसको पट्टे आपको इंशाल्लाह कराएंगे। ये देखिए, ये देखें, ये वीन भाई के जो जोड़े रखे हैं उसका सेटअप को दिखाते हैं। और ये जोड़े हैं सारे।
ये जनाब ये सेटअप देखें जो कबूतरों के लिए बनाया अपने परिंदों के लिए। ये जनाब ये जो सामने भी ये जो हमें 1 नंबर दिया हुआ कुड्डा, इसमें उड़ाई वाले कबूतर जो अभी बाजी और कप वगैरह में उसके लिए जो तैयार करते हैं वो रखे हैं, पर पट्टी दी हुई पर निकले हुए हैं अभी कच्चे में पूरे नहीं हुए। ये देखें ये भी उड़ाई वाले अंदर भी पड़े हैं, ये देखें। ये भी आपको दिखाते हैं, ये देखिए जनाब ये इंशाल्लाह उड़ाएंगे, तैयार कर रहे हैं मुबीन भाई। ये पहले नंबर पर गोल्डन का बच्चा है। अच्छा ये जो इससे पहले आपको गोल्डन एक जोड़ा दिखाया ये उसी का पट्टा है। ये देखिए माशाल्लाह बहुत बड़े वजूद में अच्छे वजूद में आए। जितनी भी ये नस्ल पड़ी है अपने छत की है, जितने भी ये परिंदे पड़े उसी में से जोड़ों में से पट्टे आके तैयार कर दें। ये देखिए माशाल्लाह, देखिए इनकी वजूद देखें। ये देखें ये देखिए माशाल्लाह। ये उस जोड़े में से नहीं जो उससे पहले उसी जोड़े के माशाल्लाह बिल्कुल आँख में वजूद में बिल्कुल जोड़े में जो नर था उस पे गया। ये देखिए जनाब इसके उसी जोड़े के दूसरा पट्टा है। इससे पहले जो देखा है उसका भाई है उसके साथ। ये देख जी माशाल्लाह बड़ी फुर्ती है इसमें। ये देखिए जनाब एक आपको दिखा रहे एक नस्ल बीन भाई क्या नाम इसका? पफ वाला। ये देखिए इसकी आँख देखें,
ये पफ वाले कबूतर हैं, ये देखें, ये इसकी मेन निशानी होती है जो इसकी जो पर एक ये देखें, ये नज़र आ रही है, इसे प्यार से हम राम जाने कहते हैं। राम जाने, माशाल्लाह। ये देखें ना, ये इस साइड पे करें जरा, इधर ये देखें, इसका ये सर पे इसकी पर नज़र आ रहे हैं, इस वजह से इसको पफ कहते हैं। ये भी एक नस्ल है, मशहूर है, उड़ाई के लिए भी बेहतरीन है। इधर चेक किया हुआ, और ये बाजी और कपों के लिए जो तैयारी हो रही है उसी में रखा है। ये देखें जनाब, इससे पहले आपको एक पट्टा चेक कराया था, एक जोड़ा भी चेक कराया था, वो उसमें से वो पहले और ये दूसरा, ये तीनों एक ही जोड़े की। माशाल्लाह, ये देखें, ये देखें, ये उसका तीसरा, उसका भाई, और दो पहले दो दिखाएं, एक ही जोड़े के। ये देखें, सामने से दिखा, छोड़ दो। ये देख, ठीक है, माशाल्लाह जिस्म के हिसाब से बहुत अच्छे और बेहतरीन उड़ाई है इसकी। ये देखिए, ये जनाब इससे पहले जो पट्टा दिखा है उसका अगले जोन में जो आया होगा वो आपको दिखा रहा है। देखिए, ठीक है, ये इसी का भाई। ये देखिए, छोड़, ये देखिए, ये जो अक्टूबर में कबूतर उड़ाए थे तो उसमें ये मुबीन में किस टाइम बैठा? 6:09 पे ये बैठा था। ये देखिए, इसकी दुम जरा दिखाएं, कच्ची है लेकिन माशाल्लाह। ये देखिए, इसकी उड़ान और खूबसूरत माशाल्लाह। ये देखें, बिल्कुल फूल की तरह, ठीक है। ये देखें जनाब, ये भी घर के पट्टे हैं, इसकी रंग देखें, माशाल्लाह। ये देखें, ये भी घर के पट्टों में से और क्रॉस में आई, इसकी आँख दोनों चेक करें ज़रा गौर से। ये देखें, अब इसकी दूसरी आँख दिखाएंगे। ये ठीक है, छोड़ दो।
माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। जो पहले गुड्डा आपको चेक करा इसमें उड़ने वाले जो उड़ाई के लिए तैयार कर ऊपर भी उसी में से बैठे हैं, निकल के इंशाल्लाह इसका नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। अभी पट्टे दिखाते हैं। अभी ये देख माशाल्लाह, ये इस सीज़न में जो पट्टे आए हुए हैं ये वो हैं। ये देखो वो जो सेंटर में बैठा हुआ है ना, जी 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 ये उसी गोल्डन में माशाल्लाह। ये अंदर भी बैठे, ये देखिए ये देखिए जनाब, बट है तो सारे अच्छे, लेकिन ये ना पसंद है, मैंने कहा चलो आपके साथ भी शेयर करूं। इंशाल्लाह इसका जोड़ा दिखाएंगे आपको अभी ऊपर, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी आंख दिखाएंगे। माशाल्लाह ये देखिए मुकम्मल क्रॉस, बेहतरीन किस्म। माशाल्लाह जनाब, ये तीसरा कुड्डा आपको दिखा रहे हैं इसका। इसमें सिर्फ मादियाँ पड़ी, कुछ ऊपर है। इंशाल्लाह नेक्स्ट बार अगर आए इधर तो इंशाल्लाह वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। ये मादियाँ सर, लाइट पट रही है आगे से। ये देखिए ठीक है जनाब। इंशाल्लाह जब बाजी होगी, कप वगैरह होंगे तो इंशाल्लाह इधर चक्कर लगाएंगे आपके साथ। वीन भाई के छत के जो कबूतर उड़ेंगे वो भी शेयर करेंगे इंशाल्लाह, अगर टाइम हो और ज़िंदगी रही। तब तक के लिए अपने अली भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।